नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज बहुत ही गुणकारी औषधीय पेड़ के बारे में बताने जा रहा है। यह पेड़ है हरे का पेड़। इसको हरड़ का पेड़ भी बोला जाता है। दोस्तों, यह बहुत ही गुणकारी औषधीय पेड़ है। इस पेड़ का बहुत ही भयानक से भयानक बीमारियों में उपयोग में लाया जाता है। दोस्तों, इस पेड़ के छाल से लेकर के फल तक उपयोग में लाया जाता है। चलिए अब हम आपको इसका नज़दीक से दिखाते हैं। आप देख लीजिए अच्छे से। ये तो अभी इसमें पत्ता झड़ गया है। अभी ये क्या है, लास्ट फरवरी चल रहा है, तो इसका पत्ते अभी झड़ गए हैं। तो चलिए अब आपको नज़दीक से दिखाते हैं। इसका कुछ फल अगर नीचे गिरा होगा, ऊपर तो अभी फल नहीं है, फल अब इसमें लगेगा। तो अभी चलिए आप इसको देख लीजिए थोड़ा, इसके बाद हम आपको इसका प्रयोग बताएंगे। ये देखिए, इसके पत्ते देख लीजिए। अभी तो नहीं आ रहा है अच्छा, क्योंकि पत्ते झड़ गए हैं। ये देखिए, इसका पेड़ है, देख लीजिए। कुछ पत्ते अभी फल इसमें नहीं है, फल सब गिर गया और पक कर। कुछ फल अगर नीचे होगा तो आपको हम दिखाने का प्रयास करेंगे। कुछ हाँ, एक फल मिला है। ये देखिए, ये फल मिला और एक गेहूं लगा है नीचे। कुछ फल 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 ये दूसरा फल मिल गया। ये देखिए, ये है, ये फल दोस्तों पक चुका है। दोस्तों, इसका तो ऐसे बहुत सारा उपयोग है, लेकिन इसका मैं ऐसा उपयोग बताऊंगा जो कि लोगों को, हम लोग जो इस्तेमाल करते हैं जिस चीज़ के लिए, उसके बारे में आपको बताते हैं। दोस्तों, यह जो फल है, ये हरे का फल है। दोस्तों, इस फल को दोस्तों हम लोग खांसी में यूज करते हैं। जितना भी पुराना से पुराना खांसी है, उसमें इस फल को आपको आगे में हल्का हल्का पकाना है, जैसे कि इसका ये जो बोकला है जले नहीं और ये पक जाए अच्छा से। और उसको दोस्तों शाम के सोते समय चूसना है, मुंह में डाल करके चूसिए। इसका रस को चूस चूस करके घोंटिए, पका करके। कितने भी पुराना से पुराना बलगम खांसी होगा, वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, इसी तरह के और भी आयुर्वेदिक वीडियो देखने के लिए जड़ी बूटियों से संबंधित हमारे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।